कुत्ता सोचता है, मैं अपने मालिक के लिए एक सरप्राइज दूं, उसके बर्थडे के लिए। उसका मालिक मजदूरी करता है। कुत्ता फौरन से भागता है। पैसे कमाई करने के लिए कुत्ता सारे प्लास्टिक के बोतलों को उठाता है। एक कूड़े से कुत्ता ये सारे बोतलों को भंडार वाले के पास लेके जाता है। वो इस प्लास्टिक के बोतलों को खरीदता है। भंडार वाला कुत्ते को पैसे देता है और कुत्ता चला जाता है। कुत्ता इन पैसों का एक तरबूज लेता है। शाम होता है तो उसका मालिक भी घर आता है। मालिक उस तरबूज को देखता है और कुत्ते से पूछता है, ये कौन लाकर आया? कुत्ता बोलता है, आपका बर्थडे था, मैं लेकर आया। मालिक बड़ा खुश होता है, तो साथ मिलकर तरबूज खाते हैं। एक सब्सक्राइब इस कुत्ते की वफादारी के लिए कर दो।